Hey guys, so I'm back from the party. It was fun. We did dance a lot, and now I am back to my home. Yes, it was a dance party. Yes. Okay, I'm gonna take you next time. Vlog. और मैं अभी आई हूँ पार्टी से एंड माई सन इज होल्डिंग माई कैमरा टुडे एंड पूरा हिल रहा है ऐसे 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 आज का दिन अच्छा था। बहुत रेस्ट किया हम लोगों ने, बहुत कुछ खाया अच्छा पिया, फिर बाहर गए, खेला थोड़ा सा बच्चों के साथ एंड देन इवनिंग आई हैव टू गो आउट फॉर अ गाइस। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक है। तो ये ना कल का ही व्लॉग है जो मैं कंटिन्यू कर रही हूँ। कल ना मैं बहुत थक गए, हम लोग बच्चे भी ना जल्दी सो गए, तो आई ऑल्सो वेंट टू स्लीप विद देम। तो इट्स मॉर्निंग एंड इट्स ऑलमोस्ट 10:30 हुआ है। हस्बैंड बाहर काम कर रहे हैं, मैं अभी जस्ट फ्रेशन अप हो गई। आई हैव टू डू सम वर्क नाउ। आई हैव अ गेस्ट टुडे कमिंग। तो मैंने सोचा ना, एक तो वेज है और एक तो नॉन वेज आने वाले। तो आई वाज लाइक लेट जस्ट मेक सम पनीर फॉर देम एंड आई एम गोना मेक सम चिकन हरा भरा और चिकन ग्रीन मसाला and some peas flour. Easy होगा। तो I'll show you what all I'm gonna make and inshallah I'm gonna take you today and show you the recipes. Max 1 hour में cook हो जाएगा मेरे पास inshallah. I'll try my best to share all the recipes so when you have your gas you can do this. So चलो say bismillah and let's get. मैंने अभी कुछ preparation नहीं किया। I'm so tired. You can see I have to do my कंडीशनर टू माई हेयर। पता नहीं बहुत कुछ काम था। मैं तो साफ सफाई कर रही थी कब से। सीरियसली लॉन्ड्री चल रही है अभी, इतना काम है ना। आई एम सो फीलिंग टायर्ड। और एक तो मुझसे कल इतनी बड़ी मिस्टेक हो गई कि आई हैड एडिटेड माई वीडियोज़। एक वीडियो था मेरा जो कल आने वाला था, बहुत अच्छा था। और पता नहीं मैं कुछ ना, बहुत ही मोबाइल में बहुत सारे वीडियोस थे, तो आई वाज ट्राइंग टू डिलीट फ्यू वीडियोस and unfortunately those all videos got deleted from me. पूरी मेहनत बेकार हो गई मेरी। टेंग ऐसा हो गया पूरा, लिटरली फ्रस्ट्रेटेड। मैंने इतना अपलोड करा। तो चलो बहुत सारी बातें हो गई। सो लेट्स गेट इन द किचन एंड स्टार्ट कुकिंग। चलो। तो लंच मेनू में है मटर पनीर मसाला, चिकन हरा भरा मसाला, प्लेन राइस एंड सम शीर खुरमा विथ कस्टर्ड। ओके, तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी टमाटोज़ लिया है 4, जो कि मैं थोड़ा सा ना उसको बॉईल कर रही हूँ ताकि वो सॉफ्ट हो जाए, विच आई एम गोना मेक द पेस्ट। एंड पनीर मैंने क्यूब्स में कट कर दिया है। और यहाँ पे फर्स्ट आई एम गोना स्टार्ट मेकिंग द डिज़र्ट, क्योंकि डिज़र्ट थोड़ा ठंडा होगा तो मज़ा आएगा। तो यहाँ पे मैंने हैंडफुल ऑफ कैश्यू नट्स और मैंने आमंड्स लिया है, जो कि मैं घी में ना थोड़ा सा सौटे कर रही हूँ उसको, ताकि वो थोड़ा सा ना क्रंची हो जाए और थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो यहाँ पे मेरे आमंड्स एंड कैश्यू नट्स गोल्डन ब्राउन हो गए। और उसी बर्तन में मैंने अपना 1/2 लीटर ऑफ मिल्क लिया है, और उसमें मैंने कार्डमम पाउडर डाला है 1/4 स्पून। एंड देन आई एम गोना टेक 1 स्पून ऑफ कस्टर्ड, आई एम गोना डाइल्यूट इट इन द वाटर, और मैं वो उस मिल्क में ऐड करूँगी। मेक श्योर देयर आर नो लम्स, कीप इट स्टरिंग इट, इफ़ द लम्स आर फॉर्म मेक श्योर दैट यू कीप द फ्लेम लो एंड स्टर इट। और साइड में मैंने सेवैयाँ लिया है, थोड़ा सा सॉटे किया है, एंड देन आई हैव एडेड दैट इन द मिल्क। और जब तक सेवैयाँ सॉफ्ट ना हो जाए, अच्छे से कुक ना हो जाए, तो उसके बाद तो इसको ऑलरेडी उबाल आ रहा है, तो आपको शुगर डालना है। मैंने एक कटोरी डाला है। तो यहाँ पे मैंने 1 प्याज लिया है, ऑलमोस्ट बड़ा वाला प्याज, उसको मैंने कैरमलाइज़ किया अच्छे से और मैंने उसका पेस्ट बनाया है। और साइड में मैंने एक बर्तन लिया है जिसमें मैंने ऑलमोस्ट 1 टेबल स्पून ऑफ बटर लिया है, और उसमें मैं थोड़ा सा ऑयल ऐड करूँगी ताकि बटर जल ना जाए, हमेशा याद रखना। ओके, सो नाउ इन दैट आई हैव पुट सम सिनेमन, और उसमें मैंने 1 से 2 कुछ कार्डमम डाला है। और अब मैंने जो ऑनियन पेस्ट और टमाटो पेस्ट था वो दोनों मैंने डाल के अच्छे से कुक किया है, ताकि पूरा जो कच्चापन है वो निकल जाए। सो मेक श्योर यू कीप ऑन स्टरिंग इट अच्छे से, ताकि सब कुछ अच्छे से कुक। तो अब मैंने डाला है 1 टेबल स्पून ऑफ जिंजर गार्लिक पेस्ट, अच्छे से मैंने मिक्स किया है वापस से। एंड नाउ यू कैन सी इट्स गेटिंग टू द बॉइलिंग। तो अब मैंने डाला है ऑलमोस्ट 1/2 स्पून ऑफ हल्दी, फिर मैंने डाला है थोड़ा सा 1/2 स्पून ऑफ गरम मसाला, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर 1/2 स्पून एंड थोड़ा सा जीरा पाउडर 1/2 स्पून। आप स्पाइस लेवल अपने हिसाब से डाल सकते हो। ये सब मसाले डालने के बाद मैंने अच्छे से ना मिक्स कर दिया है, ताकि सब कुछ अच्छे से कुक हो जाए और कच्चापन का जो होता है स्मेल वो निकल जाए।
तो यहाँ पे मसाला मैंने अच्छे से भुना हुआ कुक हो चुका है। नाउ इज़ द टाइम वेयर आई हैव एडेड द पनीर, जो कि मैंने छोटे से क्यूब्स में बन के रेडी करके रख दिया था। एंड नाउ आई हैव एडेड हाफ कप ऑफ मटर, जो कि है पीस, और अच्छे से मिक्स कर दो और रख दो। और ये मेरा मटर पनीर मसाला इज़ रेडी। एंड एट लास्ट आई हैव गार्निश सम कसूरी मेथी। बहुत अच्छी खुशबू थी। द गेस्ट वर रियली हैप्पी फॉर दैट, यू नो। आई होप योर गेस्ट टू गोना एंजॉय दिस रेसिपी। तो अब ये मेरा मटर पनीर मसाला रेडी बन चुका है। सो नाउ इज़ माई फेवरेट टाइम टू ऐड अ क्रीम। मैंने यहाँ पे हाफ कटोरी क्रीम ली है, फ्रेश क्रीम, एंड यू हैव टू पुट दैट, लुक एट दैट कलर, इट्स सो कलरफुल एंड ब्यूटीफुल। सो हाँ, क्रीम डालने के बाद मैंने 1 मिनट तक इसको धीमी आंच पे रखा था एंड देन मैंने बंद कर दिया था। नाउ इज़ द टाइम फॉर द थर्ड रेसिपी, जो कि है चिकन ग्रीन मसाला रेसिपी। ओके, तो यहाँ पे मैंने बोनलेस चिकन लिया, ऑलमोस्ट 1 पाउंड के करीब। उनको मैंने छोटे से क्यूब्स में कट कर दिया है। उसमें मैंने ऐड किया है सॉल्ट अकॉर्डिंग टू द टेस्ट। थोड़ा सा ग्रीन कलर डाला है ताकि हरा भरा लगे थोड़ा सा। और मैंने यहाँ पे हाफ कप मैंने लिया, हाफ कटोरी मैंने कर्ड लिया है, और मैंने 4 to 5 टेबल स्पून ऑफ मैंने फ्रेश क्रीम डाला है। और यहाँ पे मैंने एक बर्तन लिया है, और मैंने बर्तन में थोड़ा सा 4 टेबल स्पून ऑफ ऑयल डाला है। फिर मैंने उसमें बे लीव्स डाला है, कार्डमम और क्लोव्स। और मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट 2 ऑनियन चॉप किया है छोटे से क्यूब्स में, और उसको अच्छे से सॉटे करना है आपको, ताकि ऑनियन सॉफ्ट होने तक। तो मेरे गेस्ट ऑलरेडी आ चुके थे वाइल मेकिंग, तो यहाँ वहाँ पे ना थोड़ा सा कैप्चर नहीं हो पाया, और मेरी बैटरी भी लो हो गई थी मोबाइल की। बट कोई नहीं, आई हैव रिकॉर्डेड एज मच एज आई कुड। तो ऑनियंस मेरे सॉफ्ट हो चुके हैं, और फिर मैंने जल्दी से ना टमेटोज़ कट करके डाल दिया था। और मसाले में मैंने ना हल्दी, मिर्ची, गरम मसाला, धनिया पाउडर और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर डाला था। और साइड में मैं राइस कुक कर रही थी। तो लेट्स बिगिन विद द रेसिपी टू मेक राइस, सिंपल पुलाव, जैसे कि वाइट राइस होता है। मैंने एक बर्तन लिया है, उसमें मैंने 2 टेबल स्पून ऑफ घी डाला है, और उसमें मैंने थोड़ा सा जीरा पाउडर डाला है। और जीरा पाउडर डालने के बाद मैंने एक ऑलमोस्ट हाफ कटा हुआ ऑनियन डाला है। थोड़ा सा ना ऑनियन सॉफ्ट होने दो, और ऑनियन सॉफ्ट होने के बाद मैंने जो मेरा राइस सोक किया था वो डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया है। मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट 2 स्मॉल कप ऑफ बासमती राइस लिया था सोक करने के बाद, वॉश करके। एंड देन यू हैव टू ऐड द सॉल्ट अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। तो बहुत इजी था, ये सब कुछ 1 आवर के अंदर बन चुका था। तो यस, माशाल्लाह से खाना बन चुका है। मैंने बस प्लेन रखा था, थोड़ा कलर डाला था, एंड दैट इट गोज़ माय चिकन हरा भरा मसाला, माय मटर पनीर मसाला, एंड माय डिज़र्ट सेवैयाँ विद कस्टर्ड, एंड माय हस्बैंड वेंट आउट टू गेट सम पिज़्ज़ा. So yes, that's how it go. I hope you're gonna like this video, and if you're new to my channel, please do like, share and subscribe. Till then, take care. Bye bye. Allah Hafiz.